सो वन थिंग आई हैव लर्नड लेटली इज दैट कि भाई तुम्हारी जिंदगी में चाहे जो भी चल रहा हो ना, उसको कभी भी अपने फेस पे मत आने दो, क्योंकि दुनिया को ना भाई सच से घंटा फर्क नहीं पड़ता है। तुम क्या फील कर रहे हो या फिर तुम्हारे लाइफ में क्या चल रहा है, नोबडी गिव्स अ फक। और अगर दिख गया ना भाई, तो लोग बस हंसेंगे, पीठ पीछे बातें करेंगे और हंसी का पात्र बन के रह जाओगे, और कुछ नहीं। इसीलिए खुद के रहो, खुद के सगे रहो और अपने ऊपर काम करो। सबसे बेस्ट इन्वेस्टमेंट वही है। और अगर लाइफ में सच में कोई ऐसा इंसान है जिसको बेझिझक सब कुछ बोल सकते हो, तो भाई ब्लेस्ड हो तुम। बस एक चीज़ का ख्याल रखना कि वो ब्लेस्ड इंसान या फिर वो ब्लेसिंग रियल है भी या नहीं।